Hi everyone, welcome to my YouTube channel. I hope you all are doing well. So first of all, if you are new to this channel or if you haven't subscribed my channel till now, then guys do consider subscribing my channel. It will really motivate me to create more such content for you. And sorry for the voice if it is low. I'm not feeling well today actually. So in this video, as you can see through the thumbnail itself, that we are going to talk about the Java interview experience for TCS. With 1+ year of experience, right? So right now, as you can see, that TCS is hiring a lot for the profile of Java developer. So I believe they are hiring for 1 to 6 year of experience. So mainly in this video, I'll be talking about if you're someone having the experience ranging between 1 to 3. So I'll be covering the questions related to that much of experience. I believe it is going to be helpful for you. Well, now you must be wondering from where I got these questions, right? So some of my friends has been appeared for the interview, so from them I got the idea. Okay, so this is what sort of question TCS is asking, and even if you can see, there are multiple interview experiences as well that you can refer to. So make sure to watch the video till the end if you are someone looking for the opportunity or looking for the relevant questions. What kind of preparation you should do for the profile of Java developer, especially when you are appearing for a company like TCS. Then this video is definitely going to help you a lot. So do watch the video till the end. So let's get started. So first of all, your interview will be starting from your introduction part, right? So first of all, they'll ask you to introduce yourself. So introduction mein aap kya baat kar sakte ho, kya cheeze mention kar sakte ho, apni current profile ke bare mein discuss kar sakte ho, aap abhi kis tech stack pe kaam kar rahe ho, apne project ke bare mein aap discuss kar sakte ho. राइट, प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में आपने किस चीज पे काम किया. अगर लेट्स से अगर आपकी करंट ऑर्गेनाइजेशन में आप हो, आपने कोई स्विच नहीं किया है, देन ऑब्वियसली आप इन सब चीजों के बारे में बता सकते हो. एंड डे टू डे आप किन चीजों में इन्वॉल्व हो, डिजाइनिंग, कोडिंग पार्ट एंड ऑल दोज स्टफ, इन सब चीजों के बारे में आप बात कर सकते हो. राइट, देन टेक्निकल क्वेश्चन की बात कर ले तो किस तरह के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो एंड किस तरह के क्वेश्चन इवन पूछे गए हैं. तो जनरली जावा डेवलपर की आपकी प्रोफाइल है, राइट, तो ऊप्स के क्वेश्चंस डेफिनेटली 100%, राइट, अराउंड 99% चांसेस है कि आपसे ऊप्स रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे. नाउ उसमें क्या कि आपके जो ऊप्स के पिलर्स होते हैं उनके बारे में, राइट, वो पूछा जाएगा आपसे. जो भी हमारी प्रॉपर्टीज होती है, इनकैप्सुलेशन हो गई, एब्स्ट्रैक्शन हो गई, राइट, इनहेरिटेंस होगी, इनको एलैबोरेट करने के बारे में पूछा जाएगा आपसे. बोल सकते हैं कि कोड लिख के दिखाओ, इनहेरिटेंस इम्प्लीमेंट करके दिखाओ, राइट. एक रियल लाइफ एग्जांपल भी आपसे बोल सकते हैं कि हाँ, इन प्रॉपर्टीज को एलैबोरेट करने के लिए किसी एग्जांपल के साथ एक बार इनको स्पेसिफाई करो, राइट. तो काफी बेसिक सा क्वेश्चन रहने वाला है ये, डेफिनेटली, राइट. जब आप फ्रेशर पोजीशंस के लिए भी अपीयर करोगे तो इस तरह के क्वेश्चन आप डेफिनेटली प्रिपेयर करोगे. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 100% चांसेस है कि इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, राइट. फिर कोर जावा, जैसे आप जावा डेवलपर की प्रोफाइल के लिए अपेयर कर रहे हो, तो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन की आपसे की जा रही है कि आपको कोर जावा अच्छे से आती हो, स्प्रिंग बूट, स्प्रिंग, हाइबरनेट एंड ऑल दोज थिंग्स. तो अभी जैसे कि आपका एक्सपीरियंस 1 to 3 years के बीच में, राइट, तो जनरली जो क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे वो आपके कोर जावा से रहेंगे. तो कोर जावा में जो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं, लाइक जैसे किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं. एक क्वेश्चन जो पूछा गया था कि मेन मेथड को क्या हम ओवरलोड कर सकते हैं, लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन, आप बताएंगे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ठीक है. तो मेन मेथड को हम क्या ओवरलोड कर सकते हैं, राइट. JDK, JVM, JRE, इनको आपको एलैबोरेट करने को बोला जा सकता है, राइट. काफी बेसिक क्वेश्चन है, बट यहाँ इस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं, दैट्स व्हाई आई एम डिस्कसिंग विथ यू, राइट. स्टैटिक कीवर्ड के बारे में, फाइनल कीवर्ड के बारे में, राइट, मेथड्स के बारे में, इन सब चीजों के बारे में आपसे पूछा जा सकता है. नेक्स्ट इज आपसे कोई कोड करने को बोल सकते हैं, लाइक जैसे कि एक पूछा गया था कि बाइनरी सर्च का कोड करके दिखाओ, ठीक है. एंड मतलब क्वेश्चन काफी बेसिक ही रहने वाला, हो सकता है आपसे कोई एक API क्रिएशन के बारे में बोलते हैं. तो जहां पे जो भी मैं क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ ये पूछे गए हैं. सो दीज आर द क्वेश्चंस दैट आई एम टॉकिंग अबाउट, ठीक है. कोर जावा से आप क्वेश्चंस काफी सारे एक्सपेक्ट कर सकते हो, स्पेशली जब आपका जो एक्सपीरियंस है वो 1 to 2 years के बीच में है, लाइक काइंड ऑफ आप अर्ली प्रोफेशनल ही हो, राइट. तो कोर जावा से आपके बहुत क्वेश्चन रहने वाले हैं. स्प्रिंग बूट में आपसे क्या पूछेंगे, स्प्रिंग बूट में आपसे जो आपके एनोटेशन होते हैं एंड जो हम काफी यूज करते हैं एनोटेशन, डेफिनेटली आपसे पूछे जाने वाले, जैसे कि आपका स्प्रिंग बूट एप्लीकेशन का एनोटेशन हो गया, आपका ऑटो वाइड का एनोटेशन हो गया, जो एनोटेशन आप जनरली देख रहे होगे, कंट्रोलर हो गया, आपका सर्विस हो गया, रेपोजिटरी हो गया, राइट. तो जो बेसिक एनोटेशन है ना, तो ये प्रिपेयर डेफिनेटली करके चलो. क्वेश्चन जो होंगे ज्यादा टफ नहीं होंगे, बेसिक से क्वेश्चन होंगे एंड जो कि आप एक बार देख भी रहे होगे, जैसे कि आपकी एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज रिलेटेड, कॉन्फ़िगरेशन रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो गया कि आप पोर्ट चेंज करना चाहते हो, तो आप लाइक
क्या आप मेंशन कर रहे हो गया अपनी एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज फाइल में, तो इस तरीके के बेसिक क्वेश्चन ही आपसे पूछे जाएंगे। तो मेक श्योर जो आपका बेसिक जो है वो फॉर श्योर क्लियर होना चाहिए, राइट। सीक्वल क्वेरीज भी आपसे पूछ सकते हैं ना, अगेन ये भी बेसिक होने वाली, लेकिन वही है ना कि अगर आपने प्रिपरेशन नहीं करी है सच एंड यू नो एक तरीके से, तो डेफिनेटली आप वहाँ पर स्टक हो सकते हो। तो एसक्यूएल रिलेटेड कुछ क्वेरीज होने वाली हैं, कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं, क्वेरीज पूछी जाएंगी। नाउ मोस्टली आस्क क्वेरीज, नाउ बेसिक क्वेरीज के लिए आप क्या कर सकते हो, आप जो टॉप 50 आपकी सीक्वल क्वेरीज हो गई आप इस तरीके से गूगल कर सकते हो, या यूट्यूब पे भी आपको काफी सारे ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे, राइट। तो काफी बेसिक क्वेश्चंस ही होने वाले हैं फॉर श्योर, लेकिन ठीक है, अगर आप अच्छा से सारे क्वेश्चंस का प्रॉपरली आंसर दोगे तो डेफिनेटली आपका जो एक फीडबैक जाने वाला है टेक्निकल इंटरव्यू का वो काफी अच्छा जाएगा। एंड लेटर ऑन जब एचआर डिस्कशन होता है, सैलरी नेगोशिएशन एंड ऑल दोस थिंग्स, तो उसमें ये आपका हेल्प कर रहा होगा, राइट। तो कोशिश करना कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस को आप अच्छे से आंसर कर पाओ, अच्छे से एलैबोरेट कर पाओ, राइट। एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि कौन से फैक्टर्स होते हैं जो कि एक सीक्वल क्वेरी को राइट अफेक्ट करते हैं, व्हेन इट कम्स टू यू नो जब हम किसी सीक्वल क्वेरी को एग्जीक्यूट करते हैं तो कितना टाइम कंज्यूम हो रहा है एंड ऑल दोस थिंग्स। सो कौन से फैक्टर्स होते हैं जो इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहे होते हैं। तो इस तरीके से अगर आप कोई आपने प्रोजेक्ट में कोई इस तरीके से चीज़ें करी हुई हो, कोई क्वेरी ऑप्टिमाइजेशन करी हुई है, तो अगर अब एक वो रेफरेंस ले लेते हो, एक एग्जांपल ले लेते हो, अपने वर्क से रिलेट कर देते हो, तो थोड़ा सा और बेटर हो जाता है। तो थोड़ा सा आप उसको और अच्छे से एलैबोरेट कर सकते हो, राइट। तो जो चीज़ें आपने अपने रिज्यूमे में मेंशन करी है, अपने सीवी में मेंशन करी है, मेक श्योर आप उन पर कॉन्फिडेंट हो, प्रॉपरली आंसर करो। अगर एक दो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहे तो दैट इज़ टोटली फाइन। तो ओवरऑल आई वुड से कि इंटरव्यू जो है 1-3 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस के लिए काफ़ी बेसिक सही रहने वाला है, राइट। अगेन डिपेंड करता है इंटरव्यूअर टू इंटरव्यूअर एज वेल, बट जो एज सच मैंने डेटा कलेक्ट किया ऑन द बेसिस ऑफ दैट आई एम सेइंग कि इजी टू मीडियम ही रहने वाला है, राइट। कुछ बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन आपसे पुट अप नहीं होने वाले। तो ये एक चीज़ हो गई। एंड बात कर ले अगर टाइम फ्रेम की, तो कितना टाइम इसमें मतलब एवरेज इन एवरेज कितनी देर का आपका इंटरव्यू हो सकता है, तो 20-25 मिनट्स, राइट। 20-25 मिनट्स आपका इंटरव्यू होगा। एंड इसमें अगर राउंड की बात कर ले तो फर्स्ट आपका जो टेक्निकल राउंड हो जाएगा, राइट, ठीक है। एंड देन नेक्स्ट आपका होगा मैनेजरियल राउंड, जहाँ पे वो ट्राई कर रहे होंगे अंडरस्टैंड करने का कि आपके एक्सपीरियंसेस के बारे में, आपने किस किस चीज़ों में काम किया हुआ है, राइट, आपने अपनी करेंट ऑर्गेनाइजेशन में या प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में कैसे प्रोजेक्ट्स में क्या काम कर रहे थे एंड ऑल दोस थिंग, कि आपका रीज़न क्या रहा ऑर्गेनाइजेशन छोड़ने का, या आप अभी क्यों एक चेंज का सोच रहे हो, व्हाट इज़ द रीज़न एंड ऑल दोस थिंग। तो इस तरीके के क्वेश्चंस के लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है, राइट। TCS रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन पुटअप हो सकते हैं, राइट। तो एक आपको ओवरऑल आइडिया होना चाहिए कंपनी के बारे में, इट्स नॉट जस्ट स्पेसिफिक टू TCS, बट इन जनरल आई एम सेइंग लाइक जिस भी कंपनी के इंटरव्यू के लिए आप अपेयर कर रहे हो, तो इन जनरल आपको एक आइडिया होना चाहिए कंपनी के बारे में, राइट। एंड अभी काफ़ी सारी हायरिंग चल रही है, राइट, आप देख सकते हो TCS हायरिंग अ लॉट फॉर दिस प्रोफाइल। तो आई होप कि ये इंटरव्यू आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, एक जो एक जनरल आइडिया मैंने दिया, जो मेन क्वेश्चंस कवर करे। आई बिलीव कि मोस्टली लोगों से इस तरीके के इस रेंज में ही इस आपके क्वेश्चंस पूछे जाने वाले एंड इवन पूछे गए ऑन द बेसिस ऑफ दैट ओनली आई एम रिकॉर्डिंग दिस वीडियो। तो आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करना जिनका इंटरव्यू है कुछ दिन। आई होप कि ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा उन सब लोगों के लिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइज, हैप्पी लर्निंग, बाय बाय।